नमस्कार ठाणे डेली न्यूज मध्ये रंजना पाटील आपले सर्वांचे हार्दिक स्वागत करते आपल्या शहरातील दररोजच्या ताज्या घडामोडी पाहण्यासाठी आताच आमच्या चॅनलला सबस्क्राईब लाईक जरूर करा सर्वात पहिले आपल्या मोबाईल वर उल्हासनगर तीन मध्ये चाळीस वर्षापासून एम एम ग्रुप दरवर्षी प्रमाणे या वर्षी गणेश उत्सव मोठ्या धूमधामने व श्रद्धापूर्वक साजरा होत आहे श्री गणपती बापाची प्रतिमा भव्य दिव्य अशी स्थापित केली असून एम एम गुरु तर्फे या वर्षी भगवान विष्णू कलकी अवतार कलयुग मध्ये भगवान परशुराम असे चिरंजीव महायुद्ध भक्तांसाठी शो दाखवत आहे खूपच छान कथा असल्यामुळं नागरिकांनी जरूर वेळात वेळ वेड़ काढून गणपती बापाचे दर्शन जरूर घ्यावे चला तर पाहूया ठाणे डेली डेलीनुच हमेशा एक पाऊल पुढे <tune>

Mm दरवर्षी नवीन काहीतरी क्रिएट करत असतो आता मागच्या वर्षी पण त्यांनी हिमालयाचं कल्की अवतारचं त्यांनी कॉन्सेप्ट घेतलं होतं या वर्षी पण त्यांनी पुढे काय फ्युचर मध्ये होणार आहे त्याच एक थोडक्यात त्यांनी सांगायचा प्रयत्न केलेला आहे आणि सांगायचं तात्पर्य झालं तर एम एम ग्रुप विषयी खूप म्हणजे लोकप्रियता वाढलेली आहे उल्हासनगरचा राजा एम एम ग्रुप म्हणून खूप प्रसिद्ध आहेच आहेत पण त्या व्यतिरिक्त दुसरे पण काही प्रोजेक्ट असतात त्यांनी पण गणपती विषयी किंवा सामाजिक याच्यामध्ये काहीतरी एक मेसेज जावा त्यासाठी त्यांनी काहीतरी वेगवेगळे उपक्रम राबवत असतात त्यामध्ये ते नवीन नवीन काहीतरी आपल्या प्रोजेक्ट मध्ये सादरीकरण करत असतात आता मध्ये काय होणार आहे हे त्यांनी सादरीकरण इथे केलेलं आहे एक पंधरा मिनिटाचा काहीतरी शो आहे तो उल्हासनगर मध्ये मी सर्व नागरिकांना सांगू इच्छितो का एमएम ग्रुप मध्ये स्टेशन रोड मध्ये जे आहे आपला ग्रुप तिथे तुम्ही आवर्जून सगळ्यांनी दर्शन घेऊन हे जे त्यांनी सादरीकरण केलेलं आहे त्याचा अनुभव तुम्ही घ्यावा कारण की खूप चांगलं त्यांनी एक सादरीकरण केलेलं आहे आणि आपल्या फ्यूचर साढ़ी सा है कहा नगर खेमानी मधु आ मंगल मूर्ति गणपति बापा मंगल मूर्ति सबसे पहले मैं तैजल से धन्यवाद करना चाहूंगा आपका जो पीसीआर चैनल न्यूज है जिसमें रोहित चौहान जी और हमारी रंजना मैडम जी काफी मेहनत करते हैं और हर साल की तरह इस साल भी यहाँ पे आके लोगों तक हमारी टीम जो पहुंचा रही है मैं उनको दिल से शुक्रिया कहूंगा अपने एम एम ग्रुप की तरफ से और हमारे हीरो बोटा जी जो कि उल्लास उगा के नाम से जाने जाते हैं इनका भी दिल से धन्यवाद करूंगा हर साल अपने परिवार के साथ आते हैं और हर साल यह भी हमारी जो थीम है अपने न्यूज पेपर में डालते हैं और लोगों तक पहुंचाते हैं जब तक ये लोगों तक आपके थ्रू तो नहीं पहुंचेगी तब तक यहाँ पे भीड़ भी, भी जमा नहीं होगी यहाँ पे जो भीड़ जमा हो रही है वहां का एक कारण आपका चौथा स्तंभ भी है जिसको पत्रकारि का स्तंभ बोलते हैं और दूसरी बात मैं धन्यवाद करना चाहूंगा हमारे जो प्रेसिडेंट है अनिल लखानी जी जिन्होंने थीम और कॉन्सेप्ट बहुत मेहनत की है दिल लगा के और हमारे सनी मूलचंदानी जी और मूर्तिकार जो है सुदेश जी उनका भी बहुत तहत धन्यवाद कहा जाऊंगा और इस क्रम में आज की तारीख में ये जो आप स्टोरी सुन रहे हैं उसको पूरा एडिट किया है ये जो छोटे छोटे जो बच्चे हैं सुमित नागपाल प्रथम तलजा राहुल तदाणी साहल मनोनी छोटे छोटे बच्चे हैं जिनके अभी अभी तक मैं बोलूंगा अठारह साल भी नहीं है आज से इनका माइंड इतना चल रहा है तो आगे चल के एम एम गुरु को अच्छी अच्छी थीम दिखाते रहेगा और हर साल की तरह पहले जैसे आपको मानसरोवर दिखाया गया और शिव भगवान की जो बताई गई स्टोरी की अंत भी मैं हूँ और स्टार भी मैं हूँ इस समय आपको दिखाया गया कल की क्योंकि कल बहुत चल रहा है तो कल की गाना बहुत जरूरी है तो एम एम ने कल की अवतार की थीम दिखाई उनके जो सात चिरंजीव है वो चिरंजी कैसे बने उनको वर्धन कैसे मिला चिरंजीवी का वो स्टोरी यहाँ पे दिखाई गई और, और रोहित चौहान जी, जी बाकी सब लोग जो अभी आ चुके हैं वो जान चुके कि इनको का कैसे मिला। अगर आपको भी जानना है कि चिरंजी का वर्धन इनको कैसे मिला तो आइए एम एम ग्रुप में एक बार दर्शन करने और पूरी स्टोरी सुनिए और गणपति मुड़े बोले कर आ, हाँ, इस साल हमने तलके अवतार का जो अब तक कलयुग में प्रकट हुआ उसका हमने थीम रखा है। उसकी जो प्रतीक्षा रहे सात चरणजीवी हमारे हिंदू धर्म के अनुसार ये कथा ली गई वहाँ से ली गई है ये हमने वो थीम रखी है वहाँ पे हम सबसे आग्रह करते है यहाँ के आके एक बार जरूर आके देखे एम एम ग्रुप ओला स्टेशन के नजदीक आई है तीन नंबर चालीस चालीस साल हो गए आके एक बार दर्शन जरूर ले क्योंकि नई नई थी मैं जनरेशन के लिए बहुत अच्छा है ये देखने उल्हास नगर के शहर मैं निवेदन करूंगा एमएम ग्रुप में आके एक बार दर्शन करें और ये हमारा जो कल की अवतार का है ये लाइव देखे बाकी आके कथा थैंक यू गणपति पप्पा